सो हे गाइस व्हाट्सअप, वेलकम टू माय चैनल एंड बिंडवर्ड ट्रेनिंग एकेडमी की तरफ से यूनिफॉर्म वगैरह मिल चुका है। इसमें सब कुछ है, तो हमारे अमन भैया आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि क्या क्या आपने को मिला है। सो अमन भैया आप हेलो भाई, आज मैं बताऊंगा मेरा बिंडवर्ड एकेडमी ट्रेनिंग एकेडमी हमको पूरा यूनिफॉर्म मिल चुका है। सबसे पहले हमको 2 टी शर्ट मिले हैं, 2 टी शर्ट मिले हैं। इसको आप बिंडवर्ड का लोगो दिखाइए टी शर्ट का। आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, जैसे कि हमारा एस साइज था, पहले हमसे साइज लिया गया, उसके बाद हमको ऑर्डर किया गया। ये देखिए, ये बिंडवर्ड ट्रेनिंग का एकेडमी का लोगो लगा, ये बिंडवर्ड का साइन है, यहाँ पे लोगो लिखा है। ये इसके बाद हमारे पास 2 है, एक ये है एक ये है। मेरे पास गैलीज है, ये आपको गैलीज मिली, खोल के दिखाइए, खोल के दिखाइए। बिंडवर्ड का गैलीज है, इसमें हमारा बिंडवर्ड का ये हमारा गैलीज है, जो कि यहाँ पे फर्स्टली यहाँ पे सामने लिखा है, आपको देखने को मिल रहा होगा। ये देखिए, यहाँ पे बिंडवर्ड का लोगो मिला है। ये बात, ये बिंडवर्ड का लोगो है। ये हमारा जो साइज दिया गया था, उस साइज का गैली आया। तो क्या साइज था आपका? हमारा साइज था एस था। हाँ, सेम मेरा भी था। इसके बाद हमको जैकेट मिली है, जैकेट जस्ट लाइक स्वेटर, स्वेटर मान सकते हैं, बट गर्मी वाला। ये आप देखिए, हमारा जैकेट है एस साइज का। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बिंडवर्ड का लोगो लगा हुआ है। ये बात बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये हमारा यहाँ पे किस कंपनी का है वो भी यहाँ पे दिया गया है, कौन सी साइज है यहाँ पे दिया गया है, ये सारी चीजें मेंशन की गई है। फिर आपको सेफ्टी शूज दिया गया है, जो कि फिर उसके सेफ्टी शूज के साथ हमें एक बैग दिया गया है। ये हमको ये बैग हमको ये जो सारी चीजें दी गई उसको रखने के लिए दिया गया है। इसमें कुछ ये सब हमको दिया गया इंस्ट्रक्शन पढ़ने के लिए, और ये सारे इंस्ट्रक्शन है, जो इंस्ट्रक्शन मैनुअल मेनू, जो हम उसको यूज करते समय पहनेंगे। सो फाइनली गाइस, अब खुलने वाला है अपना सेफ्टी शूज। ये बात, ये हम पहले ओपन करेंगे। ये हमारा शूज है। शूज की क्या क्वालिटी है? शूज अभी देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, पहन कर ट्राई कीजिए और क्या रेटिंग देना चाहेंगे 10 आउट ऑफ? मैं शूज को अभी जैसे देख पा रहा हूँ, मैं 10 आउट ऑफ 10 दूंगा, क्योंकि बहुत ही सेफ्टी शूज दिख रहा है ये कहीं भी। और हाँ गाइस, ये छल्ला भी मिला है अपन को, शूज के साथ छल्ला, बहुत ही प्यारा। इसमें भी होगा शूज। ये देखिए हमारे दोनों साइज का, बहुत ही प्यारा है। इसको तो मैं अपने चाबी का कवर बनाऊंगा। अपना ब्रांड कंपनी छोड़ के उसके साथ ये दी गई गिफ्ट छल्ला है ना, ये आप उसके साथ मिलता है, और इसके साथ एक ये मिलेगा। बस इसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं है। यही हमको सारी चीजें, आप कल से फुल यूनिफॉर्म में जाना पड़ेगा क्लासेस में। अगर हम यूनिफॉर्म में नहीं आएंगे तो हमको पनिश किया जाएगा, या फिर कुछ भी कर सकते हैं। थैंक यू भाई। ओके गाइस, बाय एंड वेट फॉर माय नेक्स्ट वीडियो।